एमआईएम पार्टी के बागी विधायक इजहार अशफी का विधानसभा में सोते हुए वीडियो वायरल। कैमरे में कोचाधामन विधायक इजहार अशफी का वीडियो हुआ कैद। सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चाहने वाले उल्टा सीधा कर रहे हैं कमेंट। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आप तमाम लोगों का इस्तकबाल है अररिया एमआईएम न्यूज़ में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पूर्व कोचाधामन विधायक जनाब हाजी इजहार अशफी साहब के बारे में हम आपको बताएंगे। एमआईएम पार्टी के बागी विधायक इजहार अशफी का विधानसभा में सोते हुए वीडियो वायरल। कैमरे में कोचाधामन विधायक इजहार अशफी का वीडियो हुआ कैद। सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चाहने वाले उल्टा सीधा कर रहे हैं कमेंट। दोस्तों, पूरी खबर हम आपको इस वीडियो में आगे बताने वाला हूं। क्या है मामला, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए हैं तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि सांसद हो या विधायक, जनता उसे चुनकर इसलिए भेजते हैं ताकि हमारे इलाके के मसला पर बात कर सके। लेकिन अगर हमारे सांसद या विधायक बातों के रखने के बजाय सोने के काम करेंगे तो इसे आप क्या कहेंगे। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जो तस्वीर आप अपने मोबाइल के स्क्रीन पर इस वक्त अभी देख रहे हैं, ये मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन के चारों बागी विधायकों में से कोचाधामन के विधायक हाजी इजहार अशफी है। मैं चाहूँगा इस तस्वीर को आप बार बार देखें। पूरा सदन चल रहा होता है, विधानसभा के अंदर बचत सत्र चल रहा है, कीमती समय है, लेकिन ऐसे में हमारे कोचाधामन विधायक सोते हुए विधानसभा के अंदर नज़र आ रहे हैं। शायद इसलिए हमारे इलाके में विकास नहीं होता है। दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो में यहाँ तक पहुँच गए हैं तो आप लोग कमेंट में ये बताइए, क्या विधायक जी मजलिस-ए-इत्तेहादुल मुस्लिमीन को छोड़कर अच्छा किया या नहीं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में यहीं तक। जब तक देखते रहिए अररिया एमआईएम न्यूज़ चैनल। फिर मिलेंगे कोई नई वीडियो के साथ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।